हाँ ओके जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? उम्मीद कर सारे मेरे प्यारे भाई ठीक हो सन। अज असा कहते दोस्ते को कोई अच्छी न अच्छी वीडियो दिखाऊं। यार देखो, जेरे दोस्त गैर मुल्क वेदन 12 लाख 13 लाख भरे देन, उथा वेंदन बदू बदतमीजियां करेंदन, भला ठेकेदार पैसे खा वेंदन। यार 4-5 लाख रुपया भर के इवें 5 भेड़ा गिनो अच्छी नस्ल दिया कि मंजूर खां की दे। यकीन करो तुहाडा गैर मुल्क इतने पाकिस्तान दे विच है पिया, क्योंकि अजकल मेहनत माल मवेशी दे विच बहुत ज़्यादातर है। ये देखो सारे प्यारे भाई मंजूर खां चांडा ई को चंद भेड़ा की जान ई को गैर मुल्क वजन की जरूरत कनी। अज अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन मेरे ख्याल तक 40-50 भेड़े बकरियां भी नाल इन्हें लेड़े फल भी बिचेंदे। तकरीबन कम से कम ये 4 तो 5 लाख रुपया एक महीने का अरने गेंदा। क्या एक जरूरत है गैर मुल्क रुलन दी? अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ इतनी दरे। बहरहाल अगर तुसा मेहनत करो, तुसा सारा दी होटलें दे चक्कर लाओ और तुसा सारा दी फजूल फिरो, पिछे आगो साथ करो, होटल छोड़ो, फजूल फिरन छोड़ो, मेहनत करो, मजदूरी करो। सऊदी अरब दुबई वजन की जरूरत कनी। पाकिस्तान दे विच हर चीज़ खासो आम है भाई। शुक्रिया, थैंक यू।